दोस्तों ये लोग यहाँ क्लास में बैठकर पढ़ रहे होते हैं और ये टीचर यहाँ पर सवाल लगा रहे होते हैं। तभी ये लड़का इस छोटे लड़की को परेशान करने लगता है, जिससे छोटा लड़का बहुत ज्यादा ही उदास हो जाता है। लेकिन तभी ये टीचर देख लेते हैं और इस लड़की को बुलाते हैं सवाल लगाने के लिए। तो ये लड़की जल्दी से जाती है और उस आसान से सवाल को लगाकर चली जाती है और बहुत ज्यादा ही खुश होने लगती है। लेकिन ये टीचर भी बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं, सबसे मुश्किल सवाल लगाने के लिए दे देते हैं, जिससे देखकर तो ये लोग बहुत ज्यादा ही डरने लगते हैं। लेकिन ये छोटा लड़का कहता है कि ये सवाल मैं लगाऊंगा। तो क्या लड़का लगा पाएगा या नहीं, ये देखने से पहले एक तरफ आपकी माँ डूब रही है और एक तरफ 1 लाख रुपए, तो आप किसे बचाओगे? मेरी तरह माँ को बचाने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट बॉक्स में आई लव मॉम जरूर लिख देना। दोस्तों ये छोटा लड़का तो उस सवाल को बहुत ज्यादा ही आसानी से लगा देता है और ये देखने के बाद इन लोगों के तो होश उड़ जाते हैं, क्योंकि ये लोग तो सवाल कभी भी नहीं लगा सकते थे और ये छोटा लड़का तो बहुत आसानी से उस सवाल को लगा देता है।